सबसे पहले आप ये समझिए कि गाड़ी स्टार्ट होने के लिए करंट का आना और पेट्रोल का होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर आपकी गाड़ी में करंट आ रहा है और पेट्रोल है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, उसमें कोई बड़ी समस्या नहीं है। तो आजकल की जो गाड़ी है वो BS6 हो गई हैं, 5 हो गई हैं, उसमें अनलिमिटेड सेंसर दे दिए गए हैं, तो थोड़ी बहुत समस्या हो जाती है। तो आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ, जिनको आप अपने घर पे अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप किसी मैकेनिक के पास जाके अप्लाई करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये देखिए कि आपके गाड़ी में पेट्रोल टंकी है जो उसमें पेट्रोल कितना है। अगर आपकी गाड़ी BS4 है तो उसमें 1 लीटर से अधिक पेट्रोल रहना चाहिए और गाड़ी जो है वो एकदम रिजर्व में रहनी चाहिए बिना चोप के। आप चोप भी चेक कर लीजिएगा कि चोप ऊपर नहीं रहना चाहिए, नीचे रहना चाहिए, चोप में गाड़ी नहीं रहनी चाहिए। और जो आपका पेट्रोल है, अगर पेट्रोल कम है तो आपकी गाड़ी का पेट्रोल जो है वो रिजर्व में रहना चाहिए। और यही आपकी गाड़ी जो है BS6 है तो उसमें 3 लीटर से अधिक पेट्रोल होना चाहिए। साथ ही उस गाड़ी के जो फ्यूल पंप है वो डूबा रहना चाहिए, अंदर पेट्रोल के अंदर डूबा रहना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी में मतलब कि 3-4 लीटर लग रहा है तब फ्यूल पंप डूब रहा है तो आप उतना कम से कम डालिए, उसके बाद ही आपकी गाड़ी की जो स्टार्टिंग वाली समस्या है वो दूर हो पाएगी। अगर पेट्रोल से संबंधित बीमारी है आपकी गाड़ी में तो सेकेंड में आप करंट चेक कीजिए। अगर आपके गाड़ी में करंट नहीं आएगा तो पेट्रोल रहने के बाद भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होगी। तो करंट जांचने के लिए आपको जो प्लग एडाप्टर होता है, प्लग होल्डर, उसको आपको वायर से अलग करना है और HT कॉइल का जो वायर होता है उसको ग्राउंड में लेके इग्निशन स्विच को ऑन करके आपको किक मारना है या फिर सेल्फ लेना है। अगर आपकी गाड़ी में जो है करंट आएगी तो वहाँ पे बिजली टाइप बनेगा और वहाँ पे जो आग टाइप की लपट होती है उससे चटचटाएगा, आवाज़ आएगी। तो अगर आप देख लीजिए ये भी, अगर आपकी गाड़ी में करंट आ रहा है तो उसके बाद से आपको जो है प्लग देखना है। अगर करंट नहीं आ रहा है तो आपकी वायरिंग से संबंधित या फिर किसी सेंसर से संबंधित, इश्यू से संबंधित, इग्निशन स्विच से संबंधित कोई दिक्कत हो सकता है तो आप मैकेनिक से दिखा लीजिएगा या फिर आप खुद जांच सकते हैं तो जांच लीजिएगा। इस पर आप कहिएगा तो मैं अलग से करंट के रिलेटेड वीडियो बना के पोस्ट कर दूंगा। तीसरा नंबर में देखना है आपको प्लग। अगर आपके गाड़ी के टंकी में पेट्रोल भी है, पेट्रोल प्रॉपर आ रहा है, अगर आप उसके बाद से आपके गाड़ी में जो है करंट भी आ रहा है तो भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही तो आप प्लग भी देख लीजिए। अगर आपकी गाड़ी का प्लग जो है वो ख़राब हो जाएगा तो भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, या फिर आपकी गाड़ी जो है वाइट स्मोक धुआं दे रही है तो भी आपकी गाड़ी जो है वो प्लग हो उसका शार्ट हो जाता है या फिर ख़राब हो जाता है, उसमें कार्बन जम जाता है, लग जाता है, तब भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती। तो आप प्लग भी जाँच कर लीजिएगा या फिर अगर रिप्लेस कर दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आप अपने प्लग को भी चेंज करा के देख सकते हैं। उसके बाद से आपको फोर्थ में बता दूंगा मैं कि अगर आपकी गाड़ी के पेट्रोल टंकी में पेट्रोल भी है, करंट भी आ रहा है, प्लग भी सही है, तो आप अगर देखिए उसका जो है कंप्रेसर है कि नहीं। अगर उसमें इन तीनों के रहने के बाद से कंप्रेसर नहीं रहेगा तब भी आपकी गाड़ी जो है वह स्टार्ट नहीं होगी। कंप्रेसर चेक करने के लिए आप उसका जो है प्लग को बाहर निकाल लीजिए और जो प्लग का होल रहता है उस पर उंगली से दबा के इग्निशन स्विच को ऑफ करके प्लग के जो होल है उस पर उंगली दाब के किक मारिएगा। अगर आपकी वहाँ से फट फट की आवाज़ आए तो समझ लीजिए कि कंप्रेसर है। अगर प्लग कसने के बाद से आप किक मार रहे हैं, अगर उसमें मतलब कि किक एकदम नॉर्मल नीचे जा रहा है, ऊपर आ रहा है, उसमें जोर लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है, एकदम आसानी से आ रहा है, जा रहा है, तो समझिए आपकी गाड़ी का जो कंप्रेसर है वो लो है, ख़त्म हो गया है। इसके लिए आप क्लच को जा सकते हैं। अगर क्लच बहुत ज़्यादा टाइट रहता है, हार्ड रहता है, तो भी आपकी कंप्रेसर जो है वो गायब हो जाती है। क्लच प्लेट जल जाता है तब भी आपकी गाड़ी का कंप्रेसर जो है वो गायब हो जाता है। इसके लिए आप ये भी देख सकते हैं कि जो उसका प्लग है उसमें थोड़ा सा प्लग को खोल के उसके होल में थोड़ा सा आप डाल दीजिए मोबिल और उसके बाद से आप कंप्रेसर देख सकते हैं। अगर कंप्रेसर आए तो सही है, नहीं तो उसका वाल बेंड हो जाता है तब भी कंप्रेसर गायब हो जाता है। ऐसी तमाम समस्याएं होती हैं जो कंप्रेसर गायब हो जाते हैं। आप फिर ये भी देख लीजिए, अगर आपकी गाड़ी में पेट्रोल भी है, करंट भी आ रहा है, प्लग भी सही है, तो आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो पिस्टन जो है वो सीज हो जाता है ना, तब आपकी गाड़ी का जो किक है वो दबता नहीं है, तभी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है। ये भी देख लीजिएगा। या फिर टाइमिंग चैन, सेल्फ चैन ये टूट जाता है तब भी आपकी गाड़ी का जो किक है वो नहीं दबता है, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा। अगर मतलब कि आपका किक एकदम सही से काम कर रहा है, कंप्रेसर सही है, करंट आ रहा है, पेट्रोल भी सही है और प्लग भी आपने नया बदल दिया है, उसके बाद भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रही है, तो आप देख लीजिए उसका बैक एंगल सेंसर, स्टैंड सेंसर जो है ये भी काम करते हैं, तो भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है। तो आपका जो बैक एंगल सेंसर उसका सॉकेट निकाल दीजिएगा, जो जैक होता है उसको जैक दोनों बाहर कर दीजिएगा। आपका जो स्टैंड वाला सेंसर है उसका जो जैक है सॉकेट, उसको भी आप बाहर निकाल के चेक कर सकते हैं। उसके बाद से अगर इन सभी कार्यों को आप कर लिए फिर भी आपकी गाड़ी जो स्टार्ट नहीं हो रही है, अगर आपकी गाड़ी जो BS4 है तो आप कार्बोरेटर में देख लीजिए। अगर आपकी गाड़ी का जो ओवरफ्लो होता है, जो आपकी फ्लूट पिन, डमरू वगैरह जब ख़राब होते हैं कार्बोरेटर में के, तो भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है।
उसमें जो ट्यूनिंग होता है वो भी गड़बड़ा जाता है, तब भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है। तो उसको भी आप जांच करवा लीजिएगा, या फिर जांच करने वाले होंगे तो जांच उससे भी कर सकते हैं। उसके बाद से आप गाड़ी का जो एग्जॉस्ट होता है सिलेंसर, उसको भी आप बाहर निकाल के, या फिर आगे से उसका जो हेड में से जो पाइप निकला रहता है सिलेंसर वाला, उसको भी आप खोल के बाहर निकाल के भी चेक कर सकते हैं। आपका जो सिलेंसर है ब्लैकेज हो जाता है, पूरा सिलेंसर जो कचरा से भर जाता है, तब भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है। इन सभी कार्यों को आपको एकदम ध्यानपूर्वक चेक करना होगा। आपकी गाड़ी का जो स्टार्टिंग वाला समस्या है वो एकदम 100% सॉल्व होगा, वो एकदम 100% सही हो जाएगी। स्टेप बाई स्टेप आपको मैं जितना बताया हूँ या फिर जितना बता दिया हूँ अब आपको, उन सभी को आप चेक करिएगा, आपकी गाड़ी जो है 100% सही स्टार्टिंग होगी। आप ये भी देख लीजिएगा, बहुत सी गाड़ी में सभी समस्याएं जो हैं वो सही रहती है, लेकिन उस गाड़ी का इग्निशन स्विच है वो ऑन रहता है, न्यूट्रल वगैरह सब काम करता है, उसके बाद भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तो आप जो उसका इग्निशन स्विच है, जो चाबी लॉक है, मेन लॉक, तो उसको आप डायरेक्ट करके या फिर बदल करके भी चेक कर सकते हैं, अगर आपकी गाड़ी इतने कार्य करने के बाद स्टार्ट नहीं हो रही है तब। ये भी देख सकते हैं। वैसे भी होता है जैसे मार्केट में लोग लोकल डलवा लेते हैं तो उनका जो करंट है वो प्रॉपर नहीं मिल पाता है, इसके बाद भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। आप पिकअप कॉइल करंट थोड़ा बहुत आता है तो आप पिकअप कॉइल जो है उसका होता है अंदर वाला, उसका मतलब कि कार्बन वगैरह लग जाता है ना उसके ऊपर, सरफेस पे ऊपर में, तो भी आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं होती है। इसे भी आप चेक कर लीजिएगा। उसका जो कॉइल होता है मैग्नेट में के जो कॉइल होता है ना, वो भी ख़राब हो जाए तब भी आपकी गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं होती है। उसमें करंट से जुड़ी समस्याएं होती है, जब ये दोनों ख़राब होते हैं तब। अगर आपका करंट प्रॉपर सही आ रहा है तो आप ये जो है वो कॉइल, पिकअप कॉइल, ये सब सही रहेंगे, तो आपको इनकी मतलब कि ज़रूरत नहीं है छेड़खान करने की। अगर करंट नहीं आ रहा है तब आप इनको देख सकते हैं। वायरिंग से जुड़ी भी समस्याएं होती है, तब भी आपकी गाड़ी का जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम है वो हो जाता है। BS6 में BS4 में मतलब कि BS4 जो है वो थोड़ा बहुत आसान रहता है, लेकिन BS6 जो है वो थोड़ा टफ रहता है, क्योंकि FI आ गया है, उसमें सेंसर है। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और मिलते हैं फिर से किसी नए टॉपिक से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।